हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल होम स्टाइल कुकिंग विद आरडी। आज हम सीखेंगे मसाला चाय के लिए मसाला बनाना। इसके लिए हमें चाहिए लौंग, हरी इलायची, काली इलायची, दालचीनी, तेज पत्ता और काले मिर्च। गाइस मसाला चाय के लिए मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम खड़े मसालों को धूप में सुखाएंगे। धूप में सुखाने के बाद हम दालचीनी और तेज पत्ते के टुकड़े करके उसको मिक्सचर के जार में डालेंगे। इस तरह तेज पत्ते के टुकड़े करके जब हम मिक्सचर के जार में डाल लेंगे, उसके बाद हम इसी के साथ इसी जार में काली इलायची, हरी इलायची और लौंग भी डाल देंगे। गाइस इसमें अभी हमने काले मिर्च ऐड नहीं किए हैं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी काले मिर्च का पिसा हुआ पाउडर पड़ा हुआ है, तो लास्ट में मैं वही ऐड कर दूंगी। आपको इन्हीं मसालों के साथ यहाँ पे काले मिर्च भी डालने हैं। अब मैंने खड़े मसाले डाल लिए हैं। इसके बाद इन मसालों को मैं मिक्सी में पीस लूँगी। अभी हमारे मसाले पीस चुके हैं, ये एक पाउडर बन चुका है। अब इसी के साथ इसमें मैं अपने काले मिर्च का जो पाउडर है वो ऐड कर दूँगी। इसको मिक्स करने के लिए मैं एक बार हल्का सा इसको दोबारा से ग्राइंड करूँगी। आपको ये स्टेप स्किप करना है क्योंकि आपका मसाला ऑलरेडी पिस चुका है। अब हमारा मसाला पाउडर तैयार है। अब आप इस पाउडर को किसी भी एयर का टाइट कंटेनर में डाल के रख सकते हो और उसको 6 मंथ्स टू 1 ईयर यूज़ कर सकते हो। सो गाइस हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब आप भी इसको बना के अपनी चाय में ट्राई कीजिए और बताइए कैसा लगता है।